फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे अजवाइन की पोटली के बारे में। फ्रेंड्स, सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं और छोटे बच्चों के साथ हर दिन कुछ ना कुछ छोटी छोटी प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाती हैं। जिससे बच्चे को एकदम से ठंड लगनी शुरू हो जाती है, जब उनकी चेस्ट में से घट की आवाज़ आनी शुरू हो जाती है, नाक बंद होना शुरू हो जाता है बच्चे का, या रनिंग नोज होनी शुरू हो जाती है बच्चे के। तो उसके लिए फ्रेंड्स हम हर बार बच्चे को एंटीबायोटिक्स देना, जहाँ हर बार उनको सिरप देना हम नहीं देना चाहिए हमें। तो हमें कुछ ऐसे घरेलू उपाय करने चाहिए जिससे बच्चे की छोटी छोटी प्रॉब्लम जो है वो जल्दी से ठीक हो जाए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी अजवाइन की पोटली के बारे में कि हमें किस तरह से उसको बनाना है और किस तरह से उससे सिकाई करनी है, जिससे बच्चे की नाक भी खुल जाएगी और जो बच्चे की घट की आवाज़ आ रही है। घट की आवाज़ क्यों होती है फ्रेंड्स? किससे क्या होता है कि बच्चे की कफ रुक जाती है चेस्ट के अंदर। तो जब हम सिकाई करते हैं तो जो कफ है वो मेल्ट होके उनके मोशन के रास्ते या वॉमिट के रास्ते जो है वो निकल जाती है। तो फ्रेंड्स, दूसरा जो एक उपाय है वो है जायफल के बारे में। हम उसको घिस के बच्चे के चेस्ट पे लगा सकते हैं। तो हम फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि इसको किस तरह से घिसना है और हमें कैसे बच्चे को लगाना है। तो आइए फ्रेंड्स जानते हैं। फ्रेंड्स, अब हम पोटली के लिए सामान डाल रहे हैं तवे के ऊपर। तवा हमने गर्म कर लिया है। तो सबसे पहले हम अजवाइन डालेंगे तवे पे। तवे को हम सिम पे रखेंगे। हमें अजवाइन को जलाना नहीं है, बस हल्का सा रोस्ट करना है हमें। उसके बीच में मैं ये लहसुन डाल रही हूँ। मैं थोड़े यूज़ कर रही हूँ, बट अगर जब आप बनाएंगे तो आप 5-6 पीस डाल सकते हैं लहसुन के। और एक तेज पत्ते को पीसेस में कर लिए, उसको आप इस तरह से डालेंगे और अजवाइन को आप हल्के हल्के भूनते रहेंगे। बस इतना भूनने कि जब अजवाइन में से आपको स्मेल आने लगे और चटकने शुरू हो जाए अजवाइन, तब तक आपको भूनना है। इसको काला नहीं करना है, आपको हल्का हल्का रोस्ट करना है बस। जब आपको स्मेल आनी शुरू हो जाए फ्रेंड्स, मुझे अच्छे से याद है कि जब हम छोटे थे और हमारी नाक बंद होती थी तो हमारी मदर भी इसी तरह से अजवाइन डाल के हमें उसका धुआं देते थे, तो इमीडिएट हमारे नाक खुल जाते थे। तो ये मेथड जो है वो बड़े लोग भी अपने साथ कर सकते हैं। कभी नाक बंद हो उनकी, तो आप तवे पे ऐसे अजवाइन डाल के उसका धुआं ले सकते हैं। उससे इमीडिएट आपकी 1-2 मिनट के अंदर ही नाक खुल जाती है। बस फ्रेंड्स, हम गैस बंद कर देंगे। इसको हम एक स्टील की प्लेट के अंदर डाल लेंगे। पहले हमें एकदम से कपड़े के ऊपर नहीं डालना। और फ्रेंड्स, आपको ये कोशिश करनी कि कपड़ा आपको कॉटन का लेना है, नायलॉन या टेरिकोट का नहीं लेना। टेरिकोट का कपड़ा बहुत तेज़ गर्म हो जाता है और नायलॉन जो है वो चिपक जाएगा तवे से। तो आपको हमेशा कॉटन का कपड़ा यूज़ करना है इसके लिए। फ्रेंड्स, ऐसा एक कपड़ा मैंने कॉटन का ले लिया है। अब ये सारा सामान जो है हम इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, मैंने अजवाइन कम ली है, आप थोड़ी ज़्यादा ले सकते हैं। और इस तरह से आप इस पर रबड़ नहीं लगाना, आपको धागा बांधना है। रबड़ मेल्ट हो जाएगा गर्म होने के बाद। फ्रेंड्स, जब भी आपको बच्चे को सिकाई करनी है तो आप तवा गरम करके अपने पास रख लेंगे और इस तरह से पोटली को हल्का हल्का तवे पे गरम करके बच्चे के चेस्ट पे, उनके तलवों पे, बच्चे की पसलियों पे आप इस तरह से सिकाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तैयार है अजवाइन की पोटली। तो फ्रेंड्स, दूसरा जो एक उपाय है वो है जायफल के बारे में। हम उसको घिस के बच्चे के चेस्ट पे लगा सकते हैं। तो हम फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि इसको किस तरह से घिसना है और हमें कैसे बच्चे को लगाना है। तो आइए फ्रेंड्स जानते हैं। अब फ्रेंड्स, जायफल को लेके हमें हल्का सा गीला करना है और इस तरह से इसको घिसना है अच्छी तरह से। इसको अच्छे से थोड़ा सा गीला करके आपको 1 चम्मच इसका पानी निकालना है घिस के। मैं आपको दिखाती हूँ अभी किस तरह से। फ्रेंड्स, जायफल जो होता है ये काफ़ी गर्म होता है और इसको चेस्ट पे मलने से बच्चे की एक तो सर्दी निकल जाती है और कफ जो जमी हुई होती है वो भी निकल जाती है। आप इसको हल्का सा दूध में भी पिला सकते हैं बच्चे को।
वो मैं आपको इसके बता देती हूँ कि कितनी मात्रा आप दूध में दे सकते हैं बच्चे को। फ्रेंड्स, अगर आपने छोटे बच्चे को दूध में देना है तो इससे आधी आप मात्रा दोगे। इसमें हल्का गुनगुना दूध लेके उसमें थोड़ा सा जायफल का ये आप पानी मिला के बच्चे को रात को सोते हुए पिला सकते हैं। अदरवाइज़ आपको अगर चेस्ट पे मिलना है बच्चे को तो इससे थोड़ा सा डबल आप घिसेंगे और उसको हल्का सा गुनगुना करेंगे आप। तो मैं फ्रेंड्स बताती हूँ आपको कि बच्चे के कहाँ पे मलना है आपको इसको। फ्रेंड्स, हम जायफल को बच्चे की पसलियों में लगाएंगे। लगाने से पहले हल्का सा गुनगुना करेंगे, इसको चेक कर लेंगे कि ज़्यादा गर्म ना हो, और बच्चे के साइड्स में लगा के इस तरफ से दोनों साइड्स में लगाना है आपको। हल्का सा आप पैरों के तलों पे भी लगा सकते हैं, तलवों पे बच्चे के। फ्रेंड्स, जब भी आपको लगाना है तो बच्चे को कपड़े पहने हुए अंदर से बच्चे के कपड़ों के अंदर हाथ डाल के लगाना है। मैं आपको कपड़े उतार के बच्चे के दिखा रही हूँ, बट आपको जब भी लगाना है तो बच्चे को कपड़े पहने हुए उसकी शर्ट के अंदर से हाथ डाल के उसके पसलियों पे लगाना है और उसको अच्छे से ढक के बच्चे को रात को सुला देना है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपके बच्चों की सर्दी की प्रॉब्लम्स के लिए आपके लिए ये बहुत यूज़फुल होगी। आप इसको यूज़ कीजिए और छोटी छोटी बीमारियों से अपने बच्चे को निजात दिलाइए। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलें।